Hello guys, once again you all are welcome to the online class of English Literature. So I am welcoming you all on the classes of Bibin Study Circle. My dear guys, as I am daily updating you with the new lectures of the TGT and PGT classes. Mainly these classes are running for the preparation of TGT and PGT English. But the topics which I am giving here, it is important topic for all the competitive examination including NET, JRF, even though these topics are important in class 9th, class 12th, 10th, class 11th and class 12th. So today the topic which I had brought for you is very very important topic for class 12 also. This topic contains 4 marks in class 12, and even though this topic is very important for all of others competitive examinations. So my dear guys, without wasting the time, let us start our lecture. But before starting the lecture, I would like to request you all to kindly subscribe my channel, like my video and share it as much as possible. So today here in the figures of speech, as we are going through today, I have brought the figures of speech. And figures of speech, for those I want to tell who don't know what is the meaning of the figures of speech. Figures of speech is known as alankar in Hindi. Why this alankar are used, or why these figures of speech are used? This figures of speech is used to decorate or adorate the poem, to beautify the verses written by any of the writer, because they always write, they always think to attract other writers. So here I have brought today a new topic, and the name of the topic is the simile. Simile in Hindi, it is known as the Upama Alankar. It is known as the Upama Alankar. Before this, we have gone through the metaphor and the types of the metaphor I told you. Same way, the simile is also a comparison. This figure of speech includes the comparison between the two different things. But here there is one condition, that in this figure of speech we use the words of the comparison. Now what are those words which we use? So let us start the lecture with the rocking and talking. So my dear guys, यहाँ पे जो मैं figure of speech आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ वो बहुत ही important, बहुत ही बहुत ही बहुत ही important topic है, और उसको कहते हैं simile. Simile in the Hindi it is a उपमा अलंकार. मैं bilingual language में चलूँगा. तो what is the definition of the simile? देखिए, a figure of speech, इसको मैं underline कर लेता हूँ. A figure of speech in which an explicit comparison, explicitly meaning मैं बताऊंगा, explicit comparison is made between two essentially unlike things. So एक ऐसी figure of speech, एक ऐसा अलंकार जिसमें कि एक ऐसा comparison बनाया जाता है. explicit का मतलब होता है to be clear, very clear meaning. दो जो चीज हमको बहुत ही clear meaning देते, बहुत ही साफ मीनिंग दे दे, उसको हम लोग कहते हैं एक्सप्लिसिट. यानी कि एकदम क्लियर कंपैरिजन बनाया जाता है दो चीजों के बीच में, और वो दोनों चीजें कैसी होती हैं, जो कि आपस में बिल्कुल डिफरेंट होती हैं. जैसे कि मेरे पास इस समय दो मार्कर हैं, दोनों मार्कर हैं अलग अलग कलर के, एक है रेड और एक है ब्लू. लेकिन इन दोनों मार्कर को अगर मुझे कंपेयर करना है तो मैं इन दोनों मार्कर को कंपेयर कर सकता हूँ, लेकिन दिस बोथ थिंग्स आर डिफरेंट इन द कलर, इन द सेंस ऑफ द कलर. देन ऑल्सो आई कैन कंपेयर बाई यूजिंग फ्यू वर्ड्स. मेटाफर में यही था, मेटाफर में कंपेरिजन किया जाता था, लेकिन उसमें हम लोग कंपेरिजन का वर्ड्स नहीं यूज करते थे. यहाँ पर हम लोग कंपेरिजन का वर्ड्स यूज करेंगे. सो अ फिगर ऑफ स्पीच इन विच एन एक्सप्लिसिट कंपेरिजन इज मेड बिटवीन टू एसेंशियली अनलाइक थिंग्स. यानी कि एक ऐसी फिगर ऑफ स्पीच जिसमें बहुत ही क्लियर सा कंपेरिजन बनाया जाता हो दो विभिन्न चीजों के बीच में, दो अलग अलग चीजों के बीच में. सिमिली कंटेन्स द वर्ड्स ऑफ द कंपेरिजन. सिमिली में कुछ वर्ड्स कंपेरिजन के इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि आपका लाइक हो गया, एज हो गया, सो हो गया या देन हो गया. क्वेश्चन आया था टीजीटी 2009 में कि विच आर द वर्ड्स which is used in, name the words which is used in this simile for the comparison. So like, as, so or then, जहाँ पे ये
कॉलम था वहां पर टिक लगा देना होता है। तो अगली बार जब भी ये क्वेश्चन आए, और मुझे पूरा भरोसा है कि ये रिपीट होगा क्वेश्चन, अगली बार जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो आप बिना हिचके इस पर टिक लगा लीजिएगा, जहां पर लाइक एज सो और देन लिखा हो तो उस ऑप्शन को आप लोग टिक लगा लीजिएगा और बिना कहे आपका नंबर जुड़ जाएगा। So my dear guys, let us start with the example. मेरे ख्याल से आप लोगों को ये simile clear हो गया होगा। Simile क्या है? Simile एक figure of speech है जिसमें बहुत ही clear comparison बनाया जाता है दो अलग-अलग चीजों पे, और इसमें comparison का word इस्तेमाल किया जाता है। मैं थोड़ा सा board के इस side आना चाहूँगा और मैं आप लोगों को इस पे examples भी लेकर के आया हूँ। तो मेरा जो सबसे पहला example है वो ये है, My love is like a Love is like, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, is like word का इस्तेमाल हो गया है, यहाँ पर like word का इस्तेमाल कर दिया गया है। तो my love is like a red rose। तो ये देखिए यहाँ पे क्या बता रहा है, ये PGT 2013 में पूछा गया था, which figure of speech is used in this line, my love is like a red rose। तो क्या था? सिमिली था। क्या था? सिमिली था। सो यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है, माय लव इज लाइक अ रेड रोज, द मीनिंग ऑफ दिस लाइंस आर इज कि मेरा जो प्रेम है वो ऐसा है जैसे कि लाल गुलाब का फूल। तो क्या प्रेम और गुलाब का फूल एक हो सकता है? नहीं हो सकता, दोनों अलग-अलग चीजें हैं, दोनों अनलाइक चीजें हैं। लेकिन फिर भी यहाँ पर लाइक का यूज करके हम लोगों ने उसको कंपेयर कर दिया है, गुलाब से प्रेम को कंपेयर कर दिया है। अब दूसरे एग्जांपल पे आते हैं, ऑल द वर्ल्ड इज लाइक अ स्टेज, यानी कि यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पर भी लाइक का यूज हुआ है, यहाँ पे कह रहा है कि ये जो पूरी दुनिया है, जो पूरा विश्व है, ये एक मंच की तरह है। इससे पहले भी मैंने बताया था मेटाफर में, ऑल द वर्ल्ड इज अ स्टेज, तो वो इज अ स्टेज था, डायरेक्टली कंपैरिजन था, और यहाँ पर लाइक लगा कर कंपैरिजन किया जा रहा है। यानी ये आपको क्लियर हो रहा होगा कि जिस लाइन में लाइक या as या so या then जैसे words के इस्तेमाल करके दो अनलाइक चीजों को कंपेयर किया गया हो तो वो सिमिली होता है। ये हो गया हमारा क्लियर। तीसरे एग्जांपल पे आते हैं, द फ्लावर इज as pretty as a picture। देखिए यहाँ पर as का वर्ड यूज हुआ है और फ्लावर को कंपेयर किया गया है पिक्चर से, किसी पिक्चर से जो सीनरी है उससे कंपेयर किया गया। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि जो फूल है वो इतना सुंदर है कि जैसे कि एक पिक्चर हो, मतलब वो लग ही नहीं रहा है कि वो नेचुरल फूल है, वो लग रहा है जैसे कि ड्राइंग किया गया हो। तो इसी वजह से इस लाइन में फ्लावर को कंपेयर कर दिया गया पिक्चर से। ही इज एस, देखो एस का यूज हुआ है, एस सॉबर एज अ जज, सॉबर का मतलब होता है वेरी सीरियस पर्सन, जो बहुत ही सीरियस रहता हो उसको सॉबर कहा जाता है। तो यानी कोई व्यक्ति है जो बहुत ज्यादा सीरियस है, जैसे कि जज सीरियस रहते हैं उसी तरीके से। तो इसको इस व्यक्ति को किससे कंपेयर कर दिया गया है? जज से, और किस वर्ड्स की मदद से? एस के मदद से। तो यहाँ पे कह दिया जा रहा है ही इज एस सॉबर एज अ जज। अब नेक्स्ट लाइन है, He is like a pig, यानी कि कोई खाना खा रहा है और उसका कंपैरिजन से किससे कर दिया गया है? पिग से कर दिया गया है, कि वो कैसे खाना खाता है, वो एक पिग की तरह खाना खाता है। कहा जाता है ना किसी को, He eats like a donkey, He eats like a monkey, He behaves like a monkey, He is like a donkey। तो यहाँ पर लाइक का जो वर्ड यूज हो गया, इससे ही का कंपैरिजन पिग के साथ हो गया। क्या ही यानी व्यक्ति और एक पिग दोनों बराबर हो सकते हैं क्या? कभी नहीं हो सकते। The floor was as slippery as an eel. Eel से फ्लोर को कंपेयर कर दिया गया। देखो इसमें कितनी अनलाइक चीजें हैं। ईल तो एक वाटर एनिमल है, वाटर रेप्टाइल है, और ये ईल जो है पानी में पाया जाता है, और ये एक लिविंग थिंग है, और फ्लोर क्या है? नॉन लिविंग थिंग है। लेकिन फ्लोर इतनी ज्यादा चिकनाहट है, फ्लोर पर इतनी ज्यादा फिसलन है फ्लोर पर, कि उसको ईल से कंपेयर कर दिया गया और कह दिया जाता है कि द फ्लोर was as slippery as an eel, यानी कि ये जो जमीन है ये इस पर इतनी ज्यादा फिसलन है जैसे कि ईल। कभी कभी आपने अगर ईल को पकड़ा होगा पानी में से कुछ लोगों ने, तो देखते होंगे बहुत ज्यादा वो स्लिप करती है, बहुत ज्यादा भागती है। तो that is why it is known as the floor is was as slippery as an eel। अब उसके बाद नेक्स्ट लाइन है, they look like peas in a pod। अच्छा आप लोगों ने फलिया देखी है, फलिया, पॉड का मतलब क्या होता है? पॉड का मतलब होता है फली, फली मतलब जिसके अंदर फल लगते हो, जैसे कि मटर के फली होती है मटर, और बीन्स होते हैं जिसके अंदर सीड्स होती हैं, उसको पॉड कहा जाता है। ग्रीन कलर का लंबा सा, ये प्लांट्स में पाए जाते हैं।
तो यहाँ पर बच्चों का कंपैरिजन किया जा रहा है, दे लुक लाइक, ऐसा लग रहा है जैसे कि ये मटर के दाने की तरह हो, मटर की छीमी में, मटर के पॉड में, ठीक है, ये किया गया है। तो इस तरीके से आई होप कि आप लोगों को ये सिमिली अच्छी तरीके से समझ में आ गया है, और डेफिनेटली ये सिमिली से कोई ना कोई क्वेश्चन पीजीटी टीजीटी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन क्लास 9th में, क्लास 10th में, और अलग बोर्ड एग्जामिनेशन में, इवन तो सारे बोर्ड एग्जामिनेशन में, सारे बोर्ड्स में ये क्वेश्चन जरूर आता है सिमिली से। तो इसलिए ध्यान देने वाली चीज है, केवल टीजीटी पीजीटी के लिए नहीं, और जो इंग्लिश लवर हैं उनके लिए भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सी टॉपिक है। मैं यहाँ पर सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करूंगा, और ये जान लीजिए कि जो भी टॉपिक्स मैं आप लोगों के सामने ला रहा हूँ उसकी जो भी डेफिनेशंस ला रहा हूँ, वास्तव में मान लीजिए कि ये अलग अलग प्रोफेसर अलग अलग बुक्स से जो सबसे बेहतर डेफिनेशन होता है वही डेफिनेशन मैं यहाँ पर लिख करके आता हूँ आप लोगों के सामने। आप लोग वैसे भी लर्न पर्सन है, तो मैं चाहता हूँ एक बार रिविजन आप लोगों का हो जाए और कुछ हम लोगों के बीच में डिस्कशन। अब एक नोट देने वाली बात है, यहां पर ध्यान देने वाली बात है, उस बात को मैं लेकर के आया हूं कि सिमिली आया कहां से, सिमिली की उत्पत्ति हुई कहां से, व्हाट इज द ओरिजिन ऑफ द सिमिली। तो सिमिली डेराइव्स फ्रॉम, ये जो सिमिली है ना, फिगर ऑफ स्पीच, इट डेराइव्स फ्रॉम द लैटिन वर्ड, एक लैटिन वर्ड है, यानी लैटिन शब्द है जिसका नाम है सिमिलीज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सिमिलीज, लैटिन वर्ड से इसकी उत्पत्ति हुई है, और सिमिलीज का मतलब होता है सिमिलर या लाइक, यानी बराबर करना या उसके बराबर होना। सो आई होप गाइस सबको समझ में आ गया होगा, विभिन्न स्टडी सर्कल की तरफ से ये क्लास आप लोगों को बेहतर लगी होगी। सो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, और ज्यादा से ज्यादा फॉरवर्ड करें। मैं आपके ज्यादा समय नहीं लूंगा, वेरी शॉर्ट टर्म। हैव अ नाइस डे, थैंक यू।